गाइज, क्या आप लोगों को दुनिया के सबसे शांत रूम के बारे में पता है? यकीन मानिए वो इतना शांत है, इतना शांत कि कोई भी आम इंसान या फिर बड़े से बड़े लोग वो अपने लाइफ में भी इतना शांति नहीं चाहेंगे। ये रूम जो है अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में स्थित है। गाइज, ये रूम जो है माइक्रोसॉफ्ट के हेडक्वार्टर जो कि वाशिंगटन में स्थित है उसमें बनाया गया है। इसे दुनिया का सबसे शांत रूम माना गया है। इसकी खासियत ये है कि अब तक कोई भी आम इंसान या फिर एक्सपर्ट टीम 45 मिनट से ज़्यादा इस रूम में नहीं टिक पाया है। इसका कारण ये है कि अगर उस रूम में कोई भी जाता है तो उसको अपने धड़कन की आवाज़ सुनाई देती है। धड़कन की आवाज़ के साथ साथ आप अपने ब्लड का जो स्पीड रहती है उसकी आवाज़ भी आप लोगों को सुनाई देगी अगर कभी भी अंदर जाइएगा तो। इसलिए जो है कोई भी आम इंसान या फिर एक्सपर्ट टीम उसमें 45 मिनट से ज़्यादा अब तक नहीं टिक पाया है। ये अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। तो गाइस, बताएं आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी? क्या ये फैक्ट आप लोगों को पहले से पता था? अगर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को आगे बढ़ा दीजिएगा। थैंक यू।